वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक हो? आप लोग देख सकते हो IR यूट्यूब चैनल। मैं हूं इरफान, आप लोग की खिदमत में। ये हाल है अपने बेचने, ये 240 260 और 375 ट्रैक्टर को लग सकते हैं, पीट को भी लग सकते हैं। ये हाल इसके, ये तीन हाल है इसके साथ। ये अक्सर लोग जिस जगह में वटे हो इसलिए इसके लिए काम आ सकते हैं। सख्त सख्त जगह के लिए काम आ सकते हैं। और इसकी हम आपको जो है ना, ये बहुत अच्छे रेट पे देंगे। अगर किसी को भी चाहिए तो हमसे रब्ता करें कमेंट में। तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। शुक्रिया।